अगर आप बहुत तेज स्पीड से गाड़ी चलाते हुए किसी छोटी झील की तरफ जा रहे हैं, तो क्या गाड़ी पानी के ऊपर से उछलकर दूसरी तरफ पहुंच सकती है? असल में जब हम पत्थर को पानी में उछालते हैं, तो उसकी तेज स्पीड उसे पानी की सतह पर टिकाए रखती है, और क्योंकि पत्थर तिरछे एंगल से जाता है, वह सीधे डूबता नहीं है। लेकिन अगर आप सिर्फ 50 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से कार चलाएंगे, तो कार का अगला हिस्सा पानी में धंस जाएगा और गाड़ी डूब जाएगी। हाँ, अगर स्पीड को लगभग 2 गुना कर दिया जाए और इंजन को ज्यादा ताकत देने के लिए एक खास फ्यूल टैंक लगाया जाए, तो कार सच में पानी के ऊपर से उछल सकती है। वह कुछ बार पानी पर टकराते हुए आगे बढ़ेगी और फिर दूसरी तरफ जाकर लैंड कर सकती है।